ईसीएम है मिनी कूपर। इसमें फॉल्ट पेट्रोल गाड़ी का ईसीएम है ये। इसमें फ़ॉल्ट है कि इसका 2 नंबर सिलेंडर कॉयल जो है इसका मिसफायर कर रहा है, जबकि सारा कुछ चेक कर लिया है कस्टमर, सारा उन्होंने चेक कराया किसी इलेक्ट्रिशियन से गाड़ी में, तो वो बता रहे हैं कि बिल्कुल ओके है, वो कॉयल वगैरह सारी चीज़ ठीक है। बाकी एक बार ईसीएम चेक कर लीजिएगा। तो मैं इसका ईसीएम एक बार खोल के चेक करता हूँ। गाड़ी में अगेन बता रहा हूँ मिनी कूपर। कुछ इस तरह से ये कोड आ रहे हैं इस गाड़ी में लिया है ईसीएम को, मिनी कूपर ईसीएम पेट्रोल का। अब इसे मैं चेक करूँगा, एक बार देखूँगा इसमें फ़ॉल्ट है क्या। इसमें बताया तो ये गया है कि इसका 2 नंबर का कॉयल काम नहीं कर रहा है। इसके अलावा भी मैं और भी इसकी चीज़ें चेक करूँगा जो कि सप्लाई से कोई इसमें शॉर्टिंग वगैरह तो नहीं है, कोई वैसी चीज़ इसमें कोई और दिक्कत वगैरह तो नहीं है। अभी देख करके पता लगे कुछ इस तरह से ईसीएम है। 3 कपलर्स है इसमें। अब देखते हैं। ईसीएम मैंने चेक किया है कि ईसीएम में ही फ़ॉल्ट है इसके, जो कि 2 नंबर इसका सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। बाकी कैसे कर तो मैंने इसमें काम कर दिया है, क्या है कि नहीं, ईसीएम में ही फ़ॉल्ट है, मतलब कहने का ये ईसीएम में ही फ़ॉल्ट है। और ये थोड़ा दूर से आया है, उड़ीसा से आया है ये।